मुल्क के बेशतर सियाहती मकामात में जुमेरात और जुम्मे के रोज़ मतलब जज़वी अबरआलूद रहने का इम्कान है, जबकि हफ्ते से मंगल के रोज़ दीर, चित्राल, सवात, नारान, कागान, मरी, गिलियात, वादी नीलम और गिरदोनवा में तेज़ हवाओं गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। अगर हम ज़ियारत की बात करें तो जुम्मे से मंगल के रोज़ तक ज़ियारत में मौसम गर्म और खुश्क रहेगा।